दिल्ली में सरकारी कर्मचारियों के लिए घर बनाने के लिए काटे जा रहे पेड़ों के मामले में दिल्ली हाईकोर्ट ने एनबीसीसी और सीपीडब्ल्यूडी को नोटिस जारी कर जवाब मांगा है। दरअसल साउथ दिल्ली में 14,000 पेड़ों को काटा जा रहा है और लोग इसका विरोध कर रहे हैं। एक तरफ दिल्ली में प्रदूषण का स्तर अपने चरम पर है, वहीं दूसरी तरफ साउथ दिल्ली की 7 जगहों पर कुछ सरकारी कर्मचारियों के घर बनाने के लिए करीब 14,000 पेड़ों की बलि ली जा रही है। इन 7 जगहों पर साउथ दिल्ली का सरोजिनी नगर, नेताजी नगर, नौरोजी नगर, कस्तूरबा नगर, श्रीनिवासपुरी और त्यागराज नगर शामिल है। पेड़ काटना बहुत ही बड़ी बेवकूफ़ी है। पेड़ों का क्या रोल है प्रदूषण में, क्या भूमिका है, ये पूरी दुनिया जानती है। उधर इस मामले को लेकर दिल्ली हाईकोर्ट में एक जनहित याचिका दायर की गई, जिसमें इन योजनाओं को दी गई पर्यावरण संबंधित मंजूरी पर सवाल उठाया गया है। इस मामले की सुनवाई करते हुए हाईकोर्ट ने निर्माण कार्यों में लगी दोनों संस्थाओं एनबीसीसी, सीपीडब्ल्यूडी और दिल्ली पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड को नोटिस जारी कर जवाब देने को कहा है। दरअसल एनबीसीसी और सीपीडब्ल्यूडी इन जगहों पर कई बड़े स्तर के निर्माण कार्य कर रहे हैं। इन प्रोजेक्ट्स को 2022 तक पूरा करने का लक्ष्य रखा गया है। इन सब में खास है नौरोजी नगर में वर्ल्ड ट्रेड सेंटर की तर्ज पर बनने वाले 12 टावर और इसके अलावा सरकारी कर्मचारियों के लिए बनने वाले घर। लेकिन इस विकास की कीमत पर्यावरण को चुकानी पड़ रही है। पेड़ की कटाई से जुड़े आंकड़ों पर गौर करें तो सरोजनी नगर में 8,322, नेताजी नगर में 2,315, नौरोजी नगर में 1,465, कस्तूरबा नगर में 723, मोहम्मदपुर में 363, त्यागराज नगर में 93, श्रीनिवासपुरी में 750 पेड़ काटे जाएंगे। लेकिन सरकार अब ये दावा कर रही है कि इन पेड़ों की जगह अब करीब 1.5 लाख पेड़ लगाए जाएंगे। यहाँ सरकार ये भी समझाने की कोशिश कर रही है कि कैसे ये नया प्रोजेक्ट ग्रीन एरिया को बढ़ावा देगा। यहाँ गौर करने वाली बात ये भी है कि इन 7 प्रोजेक्ट्स में से 3 प्रोजेक्ट एनबीसीसी के पास है। एनबीसीसी के मुताबिक जो 14,000 पेड़ काटे जाएंगे उसमें से 3,000 ऐसे पेड़ हैं जिसकी उम्र 2 साल से कम है। 1,000 पेड़ों की उम्र ज्यादा हो गई है और इसे काटने के लिए दिल्ली सरकार के पर्यावरण विभाग की मंजूरी भी मिल गई है। एनबीसीसी का दावा है कि जितने पेड़ काटे जाएंगे वो उसके 10 गुना पेड़ लगाएगा। इस मामले को लेकर कुछ लोग हाईकोर्ट गए थे। इसकी सुनवाई सोमवार को होने वाली है कि क्या ये जो पेड़ काटे गए हैं या जो कटने वाले हैं उनके ऊपर अब कोर्ट का क्या रुख होगा वो देखना होगा। दिल्ली से आदेश रावल, गो न्यूज़।